ये है जारुगो आबशार। बहुत ही ऊंचाई से ये गिर रहा है। ये आबशार बहुत ही खूबसूरत आबशार है और हम काफ़ी फासले पर यहाँ पे खड़े हैं, लेकिन इस आबशार के का पानी जो इतनी तेज़ी से गिर रहा है तो इससे जो बुखारात उड़ते हैं वो हम पर गिर रहे हैं। यहाँ पे हम महसूस कर रहे हैं काफ़ी दूर से। बहुत ही खूबसूरत मंज़र है। जारुगो आबशार तकरीबन 400 फीट की ऊंचाई से ये आबशार गिर रहा है। हाँ बड़े ना के आस पास बहुत ही खूबसूरत मनाजिर है। जंगल, आस पास जंगल है और मैं काफ़ी ऊंचाई से नीचे आया हूँ तो मेरा भी सर चकरा रहा है। ऊपर से वो हमारे साथी ऊपर से आ रहे हैं, हम थोड़े पहले आ गए हैं। बहुत खूबसूरत मंज़र है।